श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री रामचरितमानस किष्किंधा कांड। सुंदर बन कुसुमित अति शोभा, गुंजत मधुपनिकर मधुलोभा। कंद मूल फल पत्र सुहाए, भय बहुत जब ते प्रभु आए। फूलों से लदा हुआ सुंदर वन अत्यंत सुशोभित है। भोरों के समूह मधु के लोभ से गुंजार कर रहे हैं। जब से प्रभु पधारे तभी से सुंदर कंद मूल फल और पत्तों की भरमार हो गई। देखी मनोहर शैल अनुपा, रहते हैं अनुज सहित सुर भूपा। मधुकर खग मृग तनु धरि देवा, करहि सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। चित्त को चुराने वाले उस अनुपम पर्वत को देखकर सुरों के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण के साथ वहां रह गए। देवता, सिद्ध और मुनि भौरों, पक्षियों एवं वन्य पशुओं के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भयऊं बन तब ते, कीन निवास रमापति जब ते। फटिक शिला अति शुभ्र सुहाई, सुख आसीन तहाँ द्वौ भाई। जब से लक्ष्मीपति श्री राम ने वहाँ निवास किया तब से वह वन मंगल रूप हो गया। स्फटिक मणि की एक अत्यंत उज्जवल सुंदर शिला है, उस पर दोनों भाई सुखपूर्वक विराजमान हैं। कहत अनुज सन कथा अनेका, भगति बिरति नृपनीति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए, गरजत लागत परम सुहाए। श्री रामचंद्र जी छोटे भाई लक्ष्मण से भक्ति, वैराग्य, राजनीति और विवेक की अनेक शिक्षाप्रद कथाएं कहते हैं। वर्षा ऋतु में आकाश में छाए हुए मेघ गर्जन करते हुए बहुत ही आकर्षक लगते हैं। लक्ष्मण देखु मोर गण, नाचत बारिद पेखी। गृह बिरति रत हर्ष जस, विष्णु भगत कहूँ देखी। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रव उस दशरथ अजिर बिहारी। श्री राम जी कहते हैं, हे लक्ष्मण, देखो मोरों के समूह मेघों को देखकर आनंद अतिरेक में नाच रहे हैं। जैसे वैराग्य में प्रेम रखने वाले गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर आनंदित होते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा। दामिनी दमक रह न घन माही, खल कै प्रीति जथा सिर नाही। आसमान में मेघ उमड़ घुमड़ कर गर्व के साथ घोर गर्जन कर रहे हैं। प्रिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में नहीं ठहरती, जैसे दुष्टों की प्रीति स्थिर नहीं रहती। वर्षहि जलद भूमि नियराए, जथा न वहीं बुध पेध्या पाए। बूंद अघात सयई गिरि कैसे, कल के वचन शांत सह जैसे। बादल पृथ्वी के निकट आकर नीचे झुककर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट को पर्वत वैसे ही सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचनों को संत। शूद्र नदी भरी चली तोराई, जस थोर्यों धन खल इतराई। भूमि परत भाडा बरबानी, जनु जीवई माया लपटानी। छोटी छोटी नदियां भरकर वेग से या किनारों को तोड़ती हुई उमड़कर वैसे ही चली, जैसे थोड़े ही धन से खल प्राणी इतरा उठते हैं, गर्व करने लगते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदा हो गया, मानो जीव से माया लिपट गई और वह मलिन हो गया। माया की जड़ता से जीव जड़ सा हो जाता है और अपने को देह मानने लगता है। समुद्र रूपी हरि से भिन्न होकर जीव जब तक गर्भ में रहता है, उसे अपने स्वरूप का भान रहता है। भूमि पर पड़ते ही रज लिपट जाती है और वह मलिन हो जाता है। समेटी समेटी जल भरहि तलावा, जिमि सद्गुण सज्जन पहियावा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिमि जीव हरि पाई। इकट्ठा हो होकर जब तालाबों में वैसे ही भर रहा है, जैसे सद्गुण एक एक करके सज्जनों के पास आकर एकत्र हो जाते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर
वैसे ही गतिहीन हो जाता है जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल जन्म मृत्यु से मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल समुझि परई नहीं पंथ, जिमि पाषंड बाधते गुप्त होई सद ग्रंथ। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवौ सुदशरथ अजिर बिहारी। धरती घास से भरकर हरी हो गई, जिससे रास्ते वैसे ही दिख नहीं पड़ते जैसे पाखंडवाद के प्रचार से उत्तम ग्रंथों का लोप हो जाता है। दादुर धुनि चाहूँ दिशा सुहाई, वेद पढ़ई जनु बटु समुदाय। नव पल्लव भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। चारों दिशाओं में होने वाली मेंढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है मानो ब्रह्मचारियों के समूह वेद पाठ कर रहे हों। अनेक वृक्षों में नए नए पत्ते निकल आए, जिससे वे ऐसे सुंदर और हरे भरे हो गए जैसे साधक का मन ज्ञान की प्राप्ति पर हो जाता है। अर्क जवास पात बिनु भयऊँ, जस सूराज खल उद्यम गयऊँ। खोजत कतहु मिलई नहीं दूरी, करई क्रोध जिमि धर्मई दूरी। मदार और जवासा बिना पत्तों के हो गए, जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का धंधा नष्ट हो जाता है। कहीं खोजने से भी धूल नहीं मिलती, जैसे क्रोध करने से धर्म लुप्त हो जाता है। शशि संपन्न सोह मही कैसी, उपकारी कै संपत्ति जैसी। निमि तम घन खद्योत विराजा, जनु दम्बिन कर मिला समाजा। खेती से हरी भरी पृथ्वी वैसे ही शोभा दे रही है जैसी शोभा उपकारी पुरुषों की संपत्ति देती है। रात के घने अंधकार में जुगनू शोभित हो रहे हैं, मानो दम्भियों का समूह ही आ जुटा हो। महावृष्टि चली फूटी कियारी, जिमि सुतंत्र भय बिगरही नारी। कृषि निरावही चतुर किसाना, जिमि बुध तजहि मोह मद माना। घनघोर वर्षा के कारण खेतों की क्यारियाँ फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होकर स्त्रियाँ बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, घास फूस से खेतों को साफ कर रहे हैं, जैसे विद्वान लोग मोह मद और मान को त्याग देते हैं। देखियत चक्रवाक खग नाही, कलहि पाई जिमि धर्म पराही। उषर बरसे तृण नहीं जामा, जिमि हरिजन जिय उपज न कामा। बरसात में चक्रवाक पक्षी वैसे ही दिखाई नहीं देते जैसे कलयुग के आ जाने पर धर्म भाग जाते हैं। ऊसर भूमि में पानी बरसने पर भी घास नहीं उगती, जैसे हरि भक्त के हृदय में काम वासनाएं नहीं उत्पन्न होती। विविध जंतु संकुल मही भ्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जह तह रहे पथिक थकी नाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। अनेक प्रकार के जीव जंतुओं से भरी हुई पृथ्वी उसी तरह शोभायमान है जिस तरह अच्छे राजा को पाकर प्रजा की वृद्धि होती है और फिर प्रजा वृद्धि से राजा की शोभा होती है। अनेक पथिक थक कर जहाँ तहाँ वैसे ही ठहर गए हैं जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियों की चंचलता रुक जाती है। कबहूँ प्रबल बै मारुत, जह तह मेघ बिलाही। जिमि कपूत के उपजे, कुल सधर्म नसाही। कबहुक दिवस महु निबड़, तम कबहुक प्रकट प्रतंग। बिन सई उपजई ज्ञान जिमि, पाई कुसंग सुसंग। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवौ सो दशरथ अजिर बिहारी। कभी कभी हवा बड़े जोर से बहने लगती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ वैसे ही छिन्न भिन्न हो जाते हैं, जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म नष्ट भ्रष्ट हो जाते हैं। कभी तो बादलों के कारण दिन में ही घोर अंधेरा छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं, प्रकाश हो जाता है। जैसे कुसंगति पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सत्संग पाकर उत्पन्न हो जाता है।
जय सिया राम। जय जय